covering different topics of common interest. The program aims at encouraging and motivating IGNU students towards innovation, entrepreneurship, and startup. The 24th session in this series, titled Emotional Intelligence and Entrepreneurship, is being organized today. When a student starts on her journey to establish a startup, it is very important to go with the full knowledge of what kind of emotions an entrepreneurship is dealing with in her journey. So what is emotional intelligence? And why is it an important personality trait of an entrepreneur? Well, emotional intelligence may be generally defined as the ability to recognize, understand, and effectively manage one's emotions. When you have a very high emotional intelligence, you can get a better understanding of the needs, feelings, and overall situation of both yours and others, and you will be able to regulate your own emotions better and solve problems. You can thus promote teamwork, deal cordially with your customers and stakeholders, and enhance your business. To deliberate more on this topic, we have with us today's expert, Dr. Shivani Raheja. I'm happy to introduce Dr. Shivani Raheja to you. Dr. Shivani Raheja is Assistant Professor, Aryabhatta College, University of Delhi. She holds a PhD degree in management from Jagannath University, Jaipur. She holds the degree of Master of Business Administration with major specialization in information technology and systems and minor specialization in finance. With more than 15 years of working experience that includes corporate and academia, her areas of expertise are CSR, marketing, human resource management, business strategy, organizational behavior, corporate governance and business ethics, business organization and management. She's in the panel of experts in various organizations, both nationally and internationally. She is the author of more than 20 papers and recipients of several awards. I welcome you, Dr. Shivani. Thank you so much. Thank you so much. We also have with us Dr. Om Prakash Sharma, Director, NCIDE. Before I invite today's speaker, Dr. Shivani, I would like to request Dr. Sharma to say a few words, please, Dr. Sharma. Thank you, Dr. Mamita, and good morning to all of you for this 24th session of Facebook Live session. Today's topic, emotional intelligence and connecting it with the entrepreneurship, I think becomes more important for those who are coming first time in this field, because they need not only to control their emotions, but I think they need to understand the emotions of their stakeholders. And to understand that or control emotions of yourself, I think you need to understand actually what is this emotional intelligence, how we can take care of these all aspects during our entrepreneurial journey. So if you are connecting these all aspects with the entrepreneurship in a startup, then I think it will help you in becoming a successful entrepreneur. So in that context, today's topic is going to be very important for all our students who are watching us throughout the country through Facebook and YouTube Live. And as you know, this program will be available on our record also, recordings in the YouTube. So you can watch this later on also whenever students are willing to do. So without taking much time, I once again welcome Dr. Shivani Raheja. And I would like to put on record thanks that you have agreed to take this session. And certainly, we'll keep on bothering you for the future, because this is a kind of program which we are organizing weekly basis, and this is a promotional and awareness creation program for our students. So many of our students are watching these programs after this live watch also. So that way, your expertise, your experience will help us in reaching out to and helping out to our students. Thank you very much, and I welcome all the participating faculty members from headquarters as well as from the regional centers, all the students for this program. Thank you very much. Over to you, Dr. Mamita. Thank you very much, Dr. Sharma. Now, it is my pleasure to welcome Dr. Shivani to present her talk today. Dr. Shivani, she'll be speaking on emotional intelligence and entrepreneurship. Dr. Shivani. Thank you so much, Dr. Mamita. It's been a pleasure to be here. And I would like to, before I begin, I would like to thank you for organizing this and having me here.
Thank you, Sharma sir, for having me here. I'm sure together we are going to start a new endeavor wherein I can take another follow-up session or maybe a couple of more sessions wherein we can discuss emotions, emotional intelligence, and entrepreneurship in much detail. So without wasting much time, just allow me time to share my screen. I think you can see my screen now. All right. So I'm just, yeah. So the topic is emotional intelligence and entrepreneurship. So it's very, very important to understand what is emotional intelligence. Over this PPT, we are going to talk about emotions, emotional intelligence. And during the end part of the presentation deck, I'll be talking about the association between why we are discussing emotional intelligence in context of entrepreneurship. So that becomes very, very important. So taking you to the tour of the PPT. So we'll be talking about what emotions are and why there is a need to understand that what emotions are and why should they bother you. So technically speaking, why are we having this session today? Going to the second part of the PPT, we'll talk about what is emotional intelligence and how you can identify that whether you are doing good job in terms of controlling your emotions, or do you need to do or maybe put up a little more effort to control your emotions. And during the third part of the PPT, which is the last part, I'll be talking about that how emotional intelligence is connected to entrepreneurship. So to begin with, I just want to tell you one thing, that entrepreneurship is something which is like a very, very happening phenomena these days. Abhi bahut hype par hai entrepreneurship. And also when we talk about entrepreneurship, the basic part that comes to our mind is funding. Hai na? Ki paisa kaise generate kare hum log entrepreneur banne ke liye. But believe me, the most important part, the most functional part of entrepreneurship is not just about raising funds from the market, but also balancing your emotions, because emotional intelligence is something that keeps you cool and it keeps you going during the roller coaster ride of your entrepreneurship. So emotions bahut important hai understand karne ke liye. Emotions bahut inherent part hai emotional intelligence ka, aur emotional intelligence bahut emotional part hai aapka, bahut important part hai aapke entrepreneurship ka. So wahi hum aaj baat karne wale hain ki kaise hum apne emotions ko control kare, emotionally intelligent bane aur apni entrepreneurship ki journey ya to start kare ya use continue rakhe. So moving on to the next part. Next series mein agar hum kabhi milte hain to I'll be asking you to do few social experiments with me, but as of now abhi main sirf aapse ye batana chahti hu ki jab bhi hum apne din ka shuruaat karte hain na, hum in char zones mein rehte hain. ग्रीन जोन, ब्लू जोन, येलो जोन और रेड जोन, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे. सो जब आप बहुत गुस्से में हैं, एंग्री हैं, है ना, आप वॉयलेंट हो रहे हैं, आपको किसी पे गुस्सा आ रहा है, यू आर इन रेड जोन. कभी कभी हम सुबह उठते ही ऐसे हैं, कभी कभी हम येलो जोन में उठते हैं जहां पर हमें कंफ्यूजन होती हैं, एंग्जाइटीज होती हैं, पता नहीं होता क्या करना है. कभी हम ब्लू जोन में रहते हैं, टायर्ड हैं, सिक हैं, जैसे अब इन दिनों में चल रहा है माहौल, फीवर है या कुछ अप डाउन फील कर रहे हैं, एनर्जी नहीं है. एंड समटाइम्स वी आर इन आवर ग्रीन जोन. So entrepreneurship is all about being in your green. के लिए एक ऐसे रूम में चले जाना है जहां पर आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करे. मैं अपनी लाइफ में जनरली 108 टाइम्स ओम नमः शिवाय चैंट करती हूं. आप जिस भी डिवाइन पावर को मानते हैं, और मे बी रैंडमली अगर आप नहीं भी मानते हैं, दैट्स ऑल राइट. इट्स ऑल मैटर ऑफ बिलीफ एंड जस्ट हैविंग योर ओन एटीट्यूड टुवर्ड्स लाइफ. सो यू कैन जस्ट काउंट 1 to 50 सो दैट यू गेट टाइम टू वेंट ऑफ. तो कूल ऑफ होने का टाइम मिल जाता है. आप 1 से 50 तक काउंटिंग करें, आप रेड जोन से येलो जोन में आना शुरू हो जाएंगे कि मैं क्यों इतना गुस्सा हो रहा था, शायद मे बी आई नीड टू कंट्रोल माई emotions. आप येलो जोन में उठे जिस दिन ज्यादा एंग्शियस हैं, तो उस दिन कुछ ना करें, सिर्फ अपनी एक्टिविटीज या डेली रूटीन में जो चीजें अच्छी लगती हैं करना, अपनी हॉबीज में इंडल्ज करें. वो थोड़ा सा आपको टाइम देता है माइंड को सेंटर में लेके आने के लिए, एंड आई थिंक दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट. तो जब आप थोड़ा सा सेंटर में आ जाते हैं, इट्स इजिली टू शिफ्ट फ्रॉम येलो जोन टू ग्रीन जोन रादर देन फ्रॉम रेड जोन टू ग्रीन जोन. ऐसे ही हम बात करते हैं ब्लू जोन की, कि अगर आप कभी बीमार हैं, देयर इज नॉट मच दैट यू कैन डू. यू कैन जस्ट हैव फ्लूइड्स, लिक्विड ले सकते हो, रेस्ट कर सकते हो, एंड यू कैन जस्ट रिलैक्स एंड बी जस्ट एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स गॉड कि ठीक है, कोई बात नहीं, मैं टायर्ड हूं, बीमार हूं, बट आई विल गेट फाइन सून, राइट. सो ब्लू जोन से भी ग्रीन जोन आने का आपको वेट करना पड़ेगा, बट पॉइंट ये है कि अल्टीमेटली आपको इस ग्रीन जोन में आना पड़ेगा, क्योंकि यही वो जोन है जहां पर आप ज्यादा क्रिएटिव हो, जहां पर आपका स्ट्रेंथ मैक्सिमम है, आप अपना बेस्ट वर्जन बन जाते हो इस ग्रीन जोन में. सो जब भी किसी भी जोन में उठो, इट्स इंपॉर्टेंट टू ब्रिंग योरसेल्फ टू द ग्रीन जोन. नाउ हाउ दैट कैन बी डन, सो वी विल टॉक दैट.
Now, I follow a lady, her name is Dr. Barbara Fredrickson, and she's the chairperson of IPA, which is International Positive Psychology Association. So, वो ये बोलती हैं कि जो emotions हैं ना, ये positive और negative दोनों तरीके के होते हैं. और emotions सिर्फ आपको, they are embodied, है ना? So, इसका मतलब है कि सिर्फ उनका आपके दिमाग पे असर नहीं होता, कई बार आपके शरीर पर भी असर होता है. आप कभी खुद से प्रैक्टिस करके देखना या खुद से सोच के देखना, जस्ट स्पेंड फाइव मिनट्स एंड जस्ट रियलाइज दैट जब आप नेगेटिवली सोच रहे होते हो ना कुछ, तो आपका हार्ट जो है वो थोड़ा सा फास्ट बीट करना स्टार्ट कर देता है, गला चोक हो जाता है, माइंड हैवी हो जाता है इफ यू आर नेगेटिव. अगर आप पॉजिटिव सोच रहे होते हो, एक लाइटनेस लगता है लाइफ की तरफ, एक ग्रेटिट्यूड लगता है, आप थोड़े से थैंकफुल हो जाते हो, है ना, थोड़े पॉजिटिविटी रेडिएट करते हो, स्माइल करते रहते हो, लोग आपको देख के स्माइल करते हैं. सो ऑल दीज थिंग्स आर हैपनिंग बिकॉज ऑफ द स्पाइरलिंग ऑफ द इमोशन. तो हम ये बोलते हैं कि अगर आप नेगेटिव इमोशंस फील करते हो किसी दिन सुबह उठते ही, तो पूरा दिन आप नेगेटिव ही सोचते जाते हो, विच इज कॉल्ड एज डाउनवर्ड इमोशनल स्पाइरलिंग. और जब आप पॉजिटिवली सोचते हो तो आपका दिन अच्छा जाता है, आप अच्छे काम कर पाते हो, जल्दी टू डू लिस्ट खत्म कर पाते हो, एक कोर्स है, आप एक कोर्स भी ज्वाइन कर लिया, LinkedIn पे प्रोफाइल भी आपने अपडेट कर लिया, सो यू एंड अप डूइंग लॉट मोर देन व्हाट यू एक्चुअली कुड. सो दैट इज कॉल्ड एज अपवर्ड स्पाइरलिंग. तो बारबरा फ्रेडरिकसन सेज कि अगर आपकी स्पाइरलिंग हो रही है, यू नीड टू बी रियली रियली केयरफुल कि वो अपवर्ड है या डाउनवर्ड है. मतलब अगर आप नेगेटिव ऑफ नेगेटिव इमोशन, सो यू नीड टू, योर माइंड नीड टू एक्ट एज अ गेट कीपर, यू नीड टू मैनेज योर नेगेटिव इमोशंस. तो हम नेगेटिविटी को कम कैसे कर सकते हैं? सिंपल तरीका, पॉजिटिविटी को एनहांस करके. हम कहते हैं ना दो लाइन होती है, एक लाइन को आपको बड़ा करना है ना, दूसरी को बगैर मिटाए. तो हम क्या करते हैं, हम इस लाइन को लंबा कर देते हैं. सो आप अपनी जिंदगी में पॉजिटिविटी को बढ़ाओ, ऑटोमेटिकली नेगेटिविटी कम हो जाएगी. बट पॉइंट टू बी नोटेड हियर इज, आप अपने नेगेटिव इमोशंस को रोक नहीं सकते हो. ऑल यू कैन डू इज यू कैन जस्ट feel more good, you can just try to concentrate on the more positive things in your life. So, aap upward spiraling ko badhao apna. Emotions, positive or negative, dono rahenge. Aapko dekhna hai ki aap apni zindagi mein positivity kaise add kar dete ho. Isi par hi Barbara Fredrickson, ye ek activity thi, social experiment that I thought of conducting today, but maybe some other time when we are meeting physically. Abhi kyunki hum technology ka thankful hain ki hum log mil pa rahe hain, lecture ho pa raha hai hamara, but physical mode mein hum social experiments ko better kar payenge. So, I just want to tell you that emotions jo hain, नेगेटिव भी रहते हैं लाइफ में, पॉजिटिव भी रहते हैं, बट दिस इज साइंटिफिकली प्रूवन दैट वी हैव अ पॉजिटिविटी ऑफसेट. हमारी जिंदगी में जो इवेंट्स हैं वो ज्यादा टुवर्ड्स पॉजिटिव रहते हैं. प्रॉब्लम ये है कि पॉजिटिव इमोशंस बहुत सटल होते हैं, हम उनको फील नहीं कर पाते, हमें पता भी नहीं होता है कि ज्यादातर टाइम हम लोग पॉजिटिव रहते हैं. ओके, जब हम खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं, तो वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव इमोशन है. प्रॉब्लम ये है कि नेगेटिव एटीट्यूड्स जो है वो उतने सटल नहीं होते जितना पॉजिटिव इमोशन सटल होते हैं. नेगेटिव इमोशंस ऐसे होते हैं जो आपका ब्रॉडकास्ट करेंगे आपके मेंटल स्टेटस के बारे में. इसलिए ये और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है दैट यू कीप अ कंट्रोल ऑफ योर नेगेटिव इमोशंस रियली रियली वेल. सो एक बात जो मैं बताना चाहती हूँ कि हमारी लाइफ में पॉजिटिव इवेंट्स ज्यादा रहते हैं, बट हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते. हम क्या करते हैं, हम पोलराइज्ड हो जाते हैं नेगेटिव इमोशंस की वजह से. अपनी चीज लाइफ की नेगेटिव चीजें देखेंगे कि मेरे पास एक गाड़ी नहीं है, मेरे पास अच्छा फोन नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, बट जो मेरे पास है हम उस पर कॉन्सेंट्रेट करना कम कर देते हैं. एंड आई थिंक दैट इज द वेयर द प्रॉब्लम स्टार्ट्स. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट यू स्टिल हैव अ लॉट ऑफ गुड थिंग्स इन योर लाइफ, है ना. तो हम पोलराइज ना हो जाएं, अपना जो नेगेटिविटी है उसको ज्यादा एनहांस ना करें, हम पॉजिटिविटी पे कॉन्सेंट्रेट करें कि मेरे पास क्या क्या अच्छा है. इसका सबसे सिंपल एक तरीका ये है कि किसी भी सुबह जिस दिन ऐसा लगे कि मेरे पास ये भी नहीं है और वो भी नहीं है, जस्ट ट्राई एंड मेक अ लिस्ट ऑफ ऑल गुड थिंग्स दैट यू हैव इन योर लाइफ. डोंट कंपेयर योरसेल्फ विद एनीवन एल्स. आपके पास क्या क्या अच्छा है, आपके पास प्यार करने वाले पेरेंट्स हैं, बहुत थैंकफुल होना चाहिए. आपके पास सिबलिंग्स हैं जिनसे आप अपना प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो. आपके पास अच्छे फ्रेंड्स हैं, आप अपने घर में रहकर अच्छा खाना खा पा रहे हो. कोविड के टाइम पर हम लोग सब हेल्दी थे, फैमिली में किसी को प्रॉब्लम नहीं था. आई थिंक ये भी अपने आप में बहुत खुश होने की बात है. तो आप अपनी जिंदगी के पॉजिटिव्स देखो, अपने आप नेगेटिव्स जो हैं वो छोटा होना शुरू हो जाएंगे. तो ये एक सोशल एक्सपेरिमेंट है जो हम कंडक्ट करेंगे, बट यहाँ पर जो पॉइंट निकल कर आता है वो ये आता है कि पॉजिटिविटी के बहुत सारे इमोशंस है, बहुत शेड्स है. मैं नेक्स्ट आपको स्लाइड पर ले जाती हूँ क्योंकि वहां पर एक वीडियो था दिखाने के लिए, बट दैट इज समथिंग व्हिच इज नॉट अ पार्ट ऑफ दिस ऑनलाइन सेशन. आई विल प्रोबब्ली टेक इट इन फिजिकल मोड. आई थिंक यू आर एबल टू रीड माय स्लाइड नाउ बेटर. सो पॉजिटिव इमोशंस के बहुत सारे शेड्स हैं. जब आप सीरीन फील करते हो, है ना, एक आप अपने घर में सेफ हो, यू आर फीलिंग गुड, है ना, कुछ ऐसा नहीं है कि आपको कोई रिस्की सिचुएशंस में पड़ जाते हो, एक कामनेस है दिमाग में, एक पीस है घर पे बेड पे लाई डाउन करते हुए, वो भी पॉजिटिव इमोशन का शेड है. लेकिन वो उतना सटल है, उतना आप उसको नोटिस नहीं कर पाते हो, बट वो दैट इज देयर. जब आप घर में आराम से लेटे हुए हो, रेस्ट कर रहे हो, टीवी देख रहे हो, तो दैट इज अगेन अ पॉजिटिव इमोशन दैट यू माइट नॉट नो, बट दैट इज अ पॉजिटिव थिंग इन योर लाइफ कि आप रिलैक्स कर पा रहे हो. यू आर लकी दैट यू आर एबल टू रिलैक्स.
then sometimes you feel that you should do good to the society. You're feeling gratitude towards your parents, towards God, towards life, and you feel inspired to take up new things. आप लोग Facebook पे देखते हो वो लोग बहुत charity का काम करते हैं, उनको देख के you feel good. आपको भी लगता है हमें करना चाहिए, वो भी एक positive emotion है. You at least start thinking about something good. And then the feeling of hope and awe. ये सबसे ज्यादा important है क्योंकि entrepreneurship से यही चीजें हैं. Entrepreneurship is all about uncertainty. तो you are feeling worst, but you are yearning for the better. So that is something that builds your resilience. और एक entrepreneur को यही चाहिए कि आपको पता है कि situation खराब है, but आप जो अपनी उम्मीद है उसको छोड़ते नहीं हो. I hope आपने Jack Ma की story के बारे में सुना होगा कि कितनी बार उनको life में जो है problems face करना पड़ा, rejections face करना पड़ा, but the rest is history. Everyone knows about him, and that is all because of his resilience. Unko pata tha ki fail hoke bhi main succeed karunga. To failure important nahi hai. Important ye hai ki failure ko kya aapne accept kar liya. Failure is related to your negative emotion. Aaya hai to aayega hi, aur entrepreneurship mein to definitely aayega. जितना जल्दी आएगा उतना जल्दी आपके लिए अच्छा है, क्योंकि आपको टाइम मिल जाएगा बाउंस बैक करने का. बट फेलियर इज अगेन अ नेगेटिव इमोशन. इफ यू आर इमोशनली स्टेबल ओनली देन यू विल बी एबल टू हैंडल फेलियर. तो जब आप फेलियर को एक्सेप्ट कर पाओगे तो आप फेलियर को हैंडल भी कर पाओगे. एंड दैट कैन ओनली हैपन इफ यू हैव द एबिलिटी टू कंट्रोल एंड होल्ड ऑन योर इमोशंस. Then also, if you're feeling pride in your own self-achievement. I am taking a lecture of IGNU today. So that's my first lecture. I'm feeling pride in this thing. So, agar aap khud se upar pride feel karte ho, apni achievements ke upar karte ho, dusron ke liye karte ho, you start dreaming big. Aap kuch karna chahte ho, you want to give it back to the society. And that is the point, believe me, wherein you start thinking about entrepreneurship. And another emotion, positive emotion jo hai, wo love bhi ho sakta hai, jahan par aapko trust hai, commitments hai. आपके बेस्ट फ्रेंड्स के साथ आपकी हेल्थ अच्छी है, आप बॉन्ड्स शेयर करते हो, आपका सोशल सर्कल अच्छा है. सो ये वो एक पॉइंट है जहां पर यू कैन स्टार्ट एक्चुअली बिल्डिंग अ टीम, है ना, अ टीम फॉर स्टार्टिंग योर न्यू एंटरप्रेन्योरियल वेंचर. तो जब आप कॉलेज में रहते हो ये सारे फीलिंग्स, आप बहुत इमोशंस आपको बहुत सारे आते रहते हैं, और अगर आप इसको पॉजिटिवली हार्नेस कर पाओ, है ना, इसे आप गार्नर कर पाओ, सो दैट वुड बी द टाइम वेर यू कैन एक्चुअली थिंक ऑफ अ राइट टीम टू स्टार्ट अप योर एंटरप्रेन्योरियल वेंचर. क्योंकि कॉलेज में ये जितना आप स्टार्ट यंग करोगे उतना बेटर रहेगा, क्योंकि आपको फेलियर और आपके सक्सेस जो है वो ज्यादा बॉदर नहीं करेंगे. जितना एज में हम बढ़ते जाते हैं एंटरप्रेन्योरियल जर्नी जो है वो डिफिकल्ट होती जाती है. अभी जो आप लेटेस्ट ट्रेंड भी देखोगे 19, 20, 20, 21, कैसे छोटे छोटे बच्चे 13 इयर्स से लेकर आपके 24 इयर्स तक के गैप में कितने सारे बच्चे हैं. आपके तिलक भाटिया है ना, फरहाद एसिड वाला है, कितने यंग एज में उन्होंने स्टार्ट कर दिया और उन्होंने अपने वेंचर स्टार्टअप कर दिया अपने फ्रेंड्स की मदद से, अपने कजन्स की मदद से. सो इफ इवन इफ यू आर शेयरिंग गुड बॉन्ड्स कमिटमेंट्स विद योर फ्रेंड्स, दैट इज अगेन दैट यू गाइज अंडरस्टैंड ईच अदर्स इमोशंस वेल. एज सर सेड कि अगर आप एक दूसरे के इमोशंस भी अच्छे से समझ पाते हो तो वो जो एंटरप्रेन्योरियल एक जर्नी है जो कि एक रोलर कोस्टर राइड है, आप को बेटर से हैंडल कर पाओगे, है ना. सो दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से हियर. मूविंग ऑन टू द पॉइंट दैट व्हाट ईआई इज, लेट्स अंडरस्टैंड. सो इट्स ऑल अबाउट बीइंग अवेयर ऑफ योर इमोशंस. दैट इफ समवन सेज लाई टू मी, आई फील बैड, है ना, मैं रेड जोन में चली जाती हूं अगर कोई मुझसे गलत बोलता है तो मुझे बहुत गुस्सा आता है. नाउ यू अंडरस्टैंड प्रॉब्ली आई डोंट लाइक पीपल हु टेल अ लाई. तो आप अपने इमोशंस से ना सिर्फ अवेयर हो रहे हैं कि मुझे पता है मुझे गुस्सा आ जाता है झूठ सुनने पर, आप अंडरस्टैंड भी कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हो जाता है कि मुझे झूठ पसंद नहीं है. Alright, so अगर आपको अपने इमोशंस के बारे में पता है कि मुझे नेगेटिव इमोशंस ज्यादा ट्रबल कर रहे हैं, तो आप उस चीज को समझने की कोशिश करो कि ऐसा रीजन क्यों है. एंड शॉर्ट टर्म में आप उसे रेगुलेट कर सकते हो माइक्रो पर्सपेक्टिव, लॉन्ग टर्म में आपको उसको मैनेज करना पड़ेगा. जैसे हमें एक फियर है, फियर ऑफ फेलियर, जो हम अभी आगे बात करने पा रहे हैं कि इंडिया में जो यूथ है उसको फियर ऑफ फेलियर बहुत हाई है. मैं स्टैटिस्टिक्स की हेल्प से इसको शेयर करने की कोशिश करूंगी, बट यू नीड टू जस्ट अंडरस्टैंड कि अगर आप अपने इमोशंस को समझ पाते हो कि मुझे गुस्सा ज्यादा आता है या मुझे साथ ये प्रॉब्लम है, सो प्रॉब्ली यू विल बी एबल टू बेटर रेगुलेट इट. और यही करना है बस हमें. हम नेगेटिव इमोशंस को रोक नहीं सकते, हमें नेगेटिव इमोशंस को मैनेज करना है. शॉर्ट टर्म के लिए मैं उसे रेगुलेशन कह रही हूँ, लॉन्ग टर्म में मैं उसे मैनेज कह रही हूँ. कर कैसे सकते हैं, देर आर टू पर्सपेक्टिव्स, माइक्रो एंड मैक्रो. लेट्स जस्ट सी व्हाट वी कैन डू अबाउट इट. बट बिफोर दैट, so if you are able to understand your emotions well, what difference will it make to your life? You will be better aware of yourself. आपको अपने, हम करते हैं ना SWOT analysis, आप लोगों ने पढ़ा होगा अपने subjects में अलग अलग चीजों के लिए, management के लिए specifically. So you will be aware of your own emotions, you will be aware of your own strengths and own weaknesses. So जब आप अपनी weakness पता चल जाती है, so you accept that. And even if you don't accept, start accepting that, because that's the point wherein you start improving yourself. जब आप अपनी weakness को accept कर लेते हो ना, आपको पता है कि gaps कहाँ हैं और मुझे कहाँ improve करना है.
The next step that automatically comes in is self-confidence. When you are aware of your strengths, when you are aware of your weaknesses, you become self-confident. And I think that's the key to start something new. है ना, जब आप पॉजिटिव रहते हो कि यार मैं कर सकता हूँ, मैं कर लूंगा. मेरी जिंदगी में मैं अगर अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो इट्स ऑल अबाउट सेल्फ कॉन्फिडेंस. मुझे अगर अभी सिखा दिया जाए तो शायद मैं प्लेन भी उड़ा लूंगी. ओके, ओवर कॉन्फिडेंस और सेल्फ कॉन्फिडेंस दोनों में बहुत थिन लाइन ऑफ डिमार्केशन है. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट थिन लाइन ऑफ डिमार्केशन, बट यू नीड टू रियली हैव सेल्फ कॉन्फिडेंस. इफ यू आर नॉट गोइंग टू वैल्यू योर सेल्फ, नो वन एल्स इन द वर्ल्ड इज गोइंग टू ट्रस्ट यू. दैट्स द की वर्ड दैट आई ऑलवेज टेल, ट्रस्ट योर सेल्फ. So self-confidence is something that can be the basis for starting a new journey, starting being more creative. You become better versions of yourself. आप अपना better हो जाते हो, आप एक leap ले पाते हो life में कुछ नया करने के लिए. आप सोच पाते हो आसपास के problems को देखकर या आपके पास कोई skills हैं उनको देख के. You just start building about it. है ना, यू स्टार्ट बिल्डिंग ऑन टू योर स्किल्स. सो दैट गिव्स यू सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड दैट ऑल्सो ब्रिंग्स सेल्फ डिसिप्लिन. सेल्फ डिसिप्लिन का मतलब है कि अगर आप देखोगे जितने भी यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, अगर आप उनकी लाइफ को पढ़ो तो वो हमारी तरह पूरा वीक स्पेंड नहीं करते. उनका एक टाइम है सुबह उठने का, रात को सोने का, बीच में शायद बुक्स वगैरह रीड करते हैं. सो दैट ब्रिंग्स इन सेल्फ डिसिप्लिन. एंड सेल्फ डिसिप्लिन इज एक्चुअली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन योर एंटरप्रेन्योरियल जर्नी. हाउ, वी विल टॉक अबाउट दैट मे बी ड्यूरिंग द नेक्स्ट स्लाइड्स. So now what can be done? So I talked about your regulating emotions, managing emotions. So agar hum ise dekhe to overall karna kya hai? Indulge into some kind of leisure activities. Leisure activities matlab late ke TV dekh rahe hain, relax kar rahe hain, music sun rahe hain, because that is also important. Hai na? We need to just be in hibernation mode, sometimes do nothing, just lie down on the bed and upar pankhe ko dekhna. That is also good. Nature walk kar lo, bahar jaake walk karao. Kabhi itna bright sun hai, bahar jaake walk karke dekho. Aap kabhi kabhi pedon ko dekh ke bhi achha feel kar sakte ho, birds ki चॉपिंग को सुन के अच्छा फील कर सकते हो. जस्ट इंडल्ज इनटू एनी काइंड ऑफ लेजर एक्टिविटीज दैट यू एंजॉय. देन योगा, माइंडफुलनेस, है ना, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस अगर करना चाहते हो तो वो भी अच्छा है, क्योंकि पॉजिटिविटी कहीं ना कहीं उसी से आती है. बहुत सारे गुरुज हैं जिनको आप सुन सकते हो. मैं भी एक दो गुरुज को फॉलो करती हूँ. मैं उनके लेक्चर्स सुनती हूँ कि वो क्या बताते हैं, बिकॉज अल्टीमेटली आई एम अ लाइफ स्किल कोच. है ना, मुझे भी कई बार प्रॉब्लम्स होते हैं अपने लाइफ में, तो इसका ये मतलब नहीं है कि देर इज समथिंग रॉन्ग विद मी. इट्स ऑल अबाउट आई नो दैट देर इज अ प्रॉब्लम एंड आई वर्क ऑन इट. सो एक्सरसाइज, डूइंग योगा, माइंडफुलनेस, स्पिरिचुअलिटी, है ना, मेडिटेशन करना, दैट कैन ऑल्सो हेल्प यू समटाइम्स टू बैलेंस योर इमोशन. हम इमोशंस की ही बात कर रहे हैं ना. Then work in advancement. Just join a course on Coursera, Swayam, NPTEL, जो online MOOCs हैं, कोई भी आप कहीं भी इतने platforms हैं, आप join कर सकते हो वहाँ पर. Just advance your career. Just try to make sure that you are adding some value to your life. College life 3 साल आप लोग enjoy करते हो अपना, but सिर्फ enjoyment में निकाल दोगे तो कोई purpose नहीं है. Just identify the bigger purpose of your life, and this is the time to start up your entrepreneurial venture. So if you are able to have that self confidence, if you are able to control your emotions, you can build a good team. एक ऐसी team जो कि आपके roller coaster ride में, जिसे हम entrepreneurship कह रहे हैं, आपके साथ रहेगी. And then certainly spending time with family and friends. वो तो आपको करना ही चाहिए हमेशा, हर समय, हर दिन. अपने फैमिली के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए टाइम निकालना चाहिए. हम कितना भी बिजी हों, थोड़ा टाइम हम निकाल के कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. एंड लास्टली नेटवर्किंग, मेकिंग योर CVs, इम्प्रूविंग योर CVs, एडिंग थिंग्स टू योर CVs, मेकिंग योर LinkedIn प्रोफाइल्स. तो उस तरीके से आप नेटवर्किंग कर सकते हो अपने सीनियर्स के साथ, अपने जूनियर्स के साथ, अपने टीचर्स के साथ. सो देर आर मल्टीपल सोर्सेज फ्रॉम वेयर यू कैन नेटवर्क एंड यू कैन जस्ट हैव, यू कैन मेक अ डिफरेंस इन योर CV एंड योर ओवरऑल पर्सनैलिटी, एंड दैट विल बी रिफ्लेक्टेड, बिलीव मी. So now how to do it, micro perspective, right? So these are the things that I do, okay? And when I do, I have experienced them over 15, 16 years of my life, jab se thoda samajh aana shuru hua. So ye mere paas kuch pointers hain jo main aapko de sakti hu ki aap apne emotions ko kaise control kare. Emotions is all about work not being done on time and you just feel frustrated, you just feel angry. So the best thing to do is prioritize. Hum Pareto's ka 80-20 rule kehte hain, hai na? Apni zindagi mein kuch priorities hoti hain. Make a to-do list on a daily basis. I'll share a format of making a to-do list, जो मैं follow करती हूँ. Next slide पर वो भी आएगी अभी. So prioritize the things that you need to do. जो most important thing है उसको पहले कर लो. If you're able to prioritize things, you're able to kill the most important tasks first, and that is how you can reduce your emotion. Then empathize, है ना? आप smiles donate कर सकते हो. आप financially नहीं कर सकते, you can just donate kindness. Just do that. Build relationships. Build relationship with your own self first. Only you are happy inside, you can build up good relationships with the people who are watching you, who are in connect with you. Just have faith. Have faith in your own self, your abilities, and have faith in God. खुद के ऊपर विश्वास और भगवान के ऊपर विश्वास बहुत कुछ करवा सकता है. So that is the key word that I'll tell you here. Introspect and reflect. Introspection बहुत ज्यादा important है, because ये आपको gaps identify करने का मौका देता है.
मेरी कमियां, मैं ऐसे कुछ इमोशंस हैं कि जब मैं बहुत ज्यादा खुश होती हूँ मैं जंप विद जॉय करना शुरू कर देती हूँ, उस समय मेरी डिसीजन मेकिंग बहुत अच्छी नहीं होती है ना। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि बहुत ज्यादा खुश होना और उसको कंट्रोल ना कर पाना, नेगेटिव इमोशंस कभी कभी डेंजरस होते हैं, पॉजिटिव इमोशंस भी इक्वली डेंजरस हो सकते हैं, दैट यू बिकम ओवर हैप्पी विद थिंग्स एंड यू आर नॉट एबल टू फोर्स इट दैट व्हाट इज कमिंग नेक्स्ट। सो वो इंट्रोस्पेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, रिफ्लेक्ट करना, आप देखो अपने आप, है ना। जोहारी विंडो हम बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप रोज मैं अपने आप को शाम को मिलती हूँ, आई जस्ट वॉच माई सेल्फ, दैट इज कॉल्ड एज मीट द जीनियस। आपकी जिंदगी के प्रॉब्लम्स और उनका सोल्यूशन डॉक्टर शिवानी रेहजा के पास नहीं होगा, डॉक्टर मौमिता दास के पास नहीं होगा, प्रोफेसर शर्मा के पास नहीं होगा, वो कहाँ मिलेगा आपको, वो आपके अंदर मिलेगा आपको। सो बहुत इंपॉर्टेंट है पूरे दिन में एटलीस्ट 30 मिनट्स आप अपने साथ स्पेंड करो कि आपका पूरा दिन कैसा गया, जो आपने प्रायोरिटाइज करा काम क्या उसको आप कर पाए, टू डू लिस्ट में से कुछ कर पाए, व्हाट वेंट रॉन्ग एंड व्हाई इट वेंट रॉन्ग एंड हाउ इट वेंट रॉन्ग एंड देन व्हाट कैन बी डन टू इम्प्रूव इट। इट्स ऑल अबाउट ऑप्टिमिज्म। आप ये समझो कि लाइफ इट्स नॉट परफेक्ट, इज समथिंग व्हिच इज जस्ट अ फैलेसी, है ना। परफेक्शन इज जस्ट अ फैलेसी, आप परफेक्शन कुछ नहीं है, परफेक्शन सिर्फ आपकी तसल्ली है। अगर आप ठीक है, आपने बहुत अच्छा खाना नहीं बनाया, थोड़ा अच्छा बन गया, नमक कम है, कभी सब्जी में कुछ ज्यादा है या कम है, बट यू आर स्टिल सैटिस्फाइड, सो दैट इज बीइंग ऑप्टिमिस्टिक अबाउट इट, कि ठीक है कल बढ़िया बना लेंगे। सो लाइकवाइज लाइफ में प्रॉब्लम्स आते रहते हैं, हर एक दिन आपकी प्रायोरिटाइजेशन के हिसाब से नहीं जाएगा, बट इट्स ऑल राइट, है ना। इट्स ऑल राइट टू जस्ट काइंड ऑफ थिंक दैट ठीक है आज नहीं हो पाया, कल बेटर हो पाएगा, सो आई विल डू दैट। सो इट्स ओके इफ थिंग्स डोंट हैपन इन द वे यू हैव प्लान्ड देम, बिकॉज वो इमोशंस को कंट्रोल करने का सबसे बेस्ट तरीका है। हम तब थोड़ा सा नेगेटिव हो जाते हैं जब हमारी चीजें रैंडम सिचुएशंस आ जाते हैं, रैंडम इवेंट्स आ जाते हैं, वी आर नॉट एबल टू हैंडल इट। सो उसको सबसे बेस्ट तरीका करने का ये हैव फेथ, स्टे पॉजिटिव एंड हाइबरनेट हो जाओ कभी कभी। कभी कभी कुछ ना करना मतलब आप रिलैक्स कर रहे हो और फोन चला रहे हो, तो वो भी कभी कभी रिलैक्स करना नहीं है। जस्ट बी एम्प्टी माइंड, जस्ट स्पेंड सम टाइम विद यू एंड यू विल फील दैट यू विल बी एबल टू डू इट, यू जस्ट नीड टू बाय आउट सम टाइम फ्रॉम योर स्केड्यूल्स। सो इट्स ओके यू प्रायोरिटाइज एंड थिंग्स आर नॉट गोइंग वेल, जस्ट ट्राई टू आइडेंटिफाई, सोने से पहले ये देखो कि क्या गलती हुआ कि मैं कल से इसको ठीक से करूं, क्योंकि अगर आपके काम टाइम पर हो जाएंगे इमोशंस नेगेटिव तो काफी सारे हमारे उसी वजह से आ जाते हैं, that things pile up, work pile up and we're not able to handle it. So you need to really, really balance that well. So this was a micro perspective. What can be done at the macro level? So that is something wherein you start saying no. Start saying no, है ना? अगर आप कोई काम नहीं कर सकते हो, आपको पता है कि आप overworked हो जाओगे, so it's okay to understand your limits and start saying no. So that's something that you can do at macro level. However, the list that I was talking about, I always make a quadra list. हमने prioritization की बात की, तो ये चार quadrants मैं अपने लिए बनाती हूँ, जिसमें एक self का मैंने देखो जरूर कुछ रखा हुआ है, जिसमें मैं अपने काम करना चाहती हूँ जो मुझे अच्छा लगता है। Then आप लोगों के लिए study हो सकता है ना, मेरे लिए ये college का work हो जाएगा, जैसे मुझे notes देने हैं बच्चों को, assignments prepare करने हैं बच्चों के, checking करना है, evaluation करना है, एक lecture देना है एक room में, so this could be anything which is my professional thing. So आपके लिए study हो सकता है, आपको chapter 3 खत्म करना है maybe tax का, so that's something that you can just write up. होम के उसमें देखो, स्पेंड सम टाइम इन किचन विद मॉम विद डैड, यंगर ब्रदर सिस्टर्स के साथ खेलना, जैसे मैं अपने बेटे के साथ बनाती हूँ यहाँ पर लिस्ट, मैं उसका नाम लिखती हूँ, इंस्टेड ऑफ होम आई राइट रॉनिक, तो मैं उसके काम जो रहते हैं वो यहाँ पर लिखती हूँ एंड देन आई राइट एक्स्ट्रा थिंग्स विच आर नॉट एडिंग वैल्यू टू माई सीवी टू माई लाइफ बट दे नीड्स टू बी डन, है ना। वार्डरोब क्लीनिंग है, डस्टिंग है, कुछ ऐसे काम होते हैं जो हमें करने हैं डेली बेसिस पे, आपके डेली कोर्स है। सो आई मेक दिस क्वाड्रा लिस्ट और ये जो लिस्ट मैंने बनाई है इसमें मैंने क्या किया है, इसको भी मैंने प्रायोरिटाइज किया है। हर एक इंडिविजुअल क्वाड्रेंट में मेरे जो काम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो मैंने सबसे ऊपर लिखे हुए हैं, लेसर इंपॉर्टेंट काम सेकंड नंबर पे एंड लाइकवाइज ग्रेजुअली उनका इंपॉर्टेंस जो है कम हो रहा है। बट क्योंकि सारे काम करने और मैं सारे एक दिन में नहीं कर सकती हूँ, आई जस्ट मेड अ लिस्ट एंड आई मेक श्योर कि एवरी डे आई कीप ऑन कटिंग एंड अपडेटिंग माय लिस्ट। सोने से पहले मैं अपनी लिस्ट अगले दिन की दोबारा बना लेती हूँ, टू डू लिस्ट। जब मैं ये कर पाती हूँ तो मैं अगले दिन को बेटर प्लान कर पाती हूँ एंड बिलीव मी व्हेन यू आर एबल टू प्लान योर डे वेल, नेगेटिव इमोशंस को आप कहीं ना कहीं कुछ लेवल तक कंट्रोल कर सकते हो, है ना। बट रैंडम इवेंट्स तो है ही जो आपको नेगेटिव कर सकते हैं। नाउ कमिंग बैक टू द लास्ट पार्ट ऑफ द स्लाइड, एंटरप्रेन्योरशिप। नाउ इंट्रोस्पेक्शन एक्टिविटी एक छोटा सा करते हैं। नाउ यू आर कनेक्टेड विद मी ऑन ऑनलाइन मोड, सो यू विल नॉट बी एबल टू ऑब्वियसली रिप्लाई, बट आप ये खुद से चेक कर सकते हो कि आपके अंदर एक एंटरप्रेन्योर बनने के लिए जो स्किल्स रिक्वायर्ड है, हम कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स कहते हैं, कुछ एट्रीब्यूट्स कहते हैं, कितने लेवल में वो प्रेजेंट है ना। सो वी विल टॉक अबाउट दैट। फिर हम कुछ स्टैटिस्टिक्स देखेंगे। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर की रिपोर्ट है मेरे पास 2019-20 की है, और कुछ स्टैटिस्टिक्स 20 के भी हैं 2021 के। और फिर मैं आपके साथ कुछ इंस्पायरिंग स्टोरीज शेयर करूंगी, जस्ट टू इंस्पायर यू, है ना। लेक्चर को थोड़ा सा और हम लोग प्रैक्टिकल ओरिएंटेड करते हैं इन टर्म्स ऑफ शेयरिंग द स्टोरीज ऑफ ऑल दोज हु कुड डू इट वेल, जो अपने इमोशंस को हैंडल कर पाए और एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी पे अच्छे से सेल कर पाए। सो अगर हम बात करें एक एंटरप्रेन्योर के कैरेक्टरिस्टिक्स की, सो ये
कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख पा रहे होंगे. 5 कैरेक्टरिस्टिक्स फर्स्ट स्क्रीन पर है, 5 कैरेक्टरिस्टिक्स नेक्स्ट स्क्रीन पर. सो यू कैन जस्ट सी दैट एंड यू कैन आइडेंटिफाई डू यू हैव अ विजन एंड अ गोल और अ पर्पस इन योर लाइफ. आपकी रिस्क टेकिंग प्रोपेंसिटी कितनी है, है ना, आपका माइंडसेट कितना स्ट्रांग है, आपको कितना फोकस है चीजों को लेके कि अगर आप कोई काम स्टार्ट करते हो तो स्टार्ट तो सारे ही कर लेते हैं, बट डू यू हैव दैट कैलिबर टू कंट्रोल दैट. आप सस्टेन कर पाते हो उस मोशन में, खत्म करते हो जो काम स्टार्ट करते हो, तो फोकस कितना क्लियर है आपका. हाउ वेल यू आर एबल टू एक्सेप्ट योर फेलियर्स, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप है तो फेलियर रहेगा ही. अगर आप फेलियर एक्सेप्ट नहीं कर सकते तो शायद कहीं ना कहीं थोड़ा अभी आपको वर्कआउट करने की जरूरत है अपने स्किल्स पर एक अच्छा एंटरप्रेन्योर बनने के लिए. सो दैट इज अगेन समथिंग मैनेजिंग योर इमोशन. सो इफ यू कैन एक्सेप्ट फेलियर, यू नीड टू लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स, दैट व्हाट वेंट रॉन्ग एंड व्हाई इट वेंट रॉन्ग एंड वेयर इट वेंट रॉन्ग, बिकॉज ओनली देन यू कैन टॉक अबाउट ऑल द राइट थिंग्स इन योर लाइफ. तो आप देख सकते हो कि इस 5 स्किल्स जो मैंने बात करी है ना, इनमें से कितने आपके पास है. Then self-discipline. This is the most important thing. हम लोग ऐसा नहीं है कि entrepreneurs life enjoy नहीं करते, but उनके पास एक discipline है, एक plan है पूरे दिन का जो वो spend करते हैं, reading पे, writing पे, है ना, कुछ और discussions में, planning में. So you need to have a plan for your life. कि मुझे अगर सुबह 8 बजे से लेके 2 बजे तक मेरा college का time है, so 2 से 4 I am going to relax, 4 to 6 I am going to take a walk with my parents, maybe I'll spend some time in kitchen with my family, 6 से 8 के time में मैं पढ़ूंगा, 8 से 9 में मैं TV देखूंगा, 9 से 10 में book read करूंगा. So you need to have a discipline of yourself. Then commitment and passion. How committed you are. Okay. आपको passion कितना है उस चीज को करने का. So identify what you want to do in your life. For instance, अगर आपको cake bake करने का शौक है, तो you can certainly bake good cakes. ऐसे cakes जो शायद अभी आसपास नहीं मिल रहे हैं या उस तरीके से नहीं मिल रहे हैं, या कुछ नया आप कर सकते हो अपने cakes के साथ. ऐसे flavors cake के जो अभी तक लोगों ने नहीं डाले हैं. So just need to keep experimenting. तो commitment है कि आप experiment करोगे, fail होगे, है ना. और हम तो कह ही रहे हैं कि entrepreneurship is all about accepting your failure. So make new flavors, try them. Take feedbacks and you can also do something good with your passion or your hobby. Now, problem solving attitude. क्या आसपास के लाइफ के प्रॉब्लम्स को देख के आप कुछ सोल्यूशन दे पाते हो? डू यू हैव गुड सोल्यूशंस विद यू? अब कॉलेज में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, टीचर ने कुछ बताया कि कुछ असाइनमेंट दिया है, ये प्रॉब्लम हो गया. आर यू एबल टू सजेस्ट समथिंग गुड टू योर टीचर्स, टू योर फ्रेंड्स? अगर प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड है तो डेफिनेटली आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हो. लीडरशिप एबिलिटीज, बिकॉज यू नीड टू मैनेज अ टीम. यू नीड टू मैनेज नॉट जस्ट अ टीम बट ऑल्सो देयर इमोशंस, और इट्स ऑल अबाउट द इमोशनल गेम. हम वही बात करें, फंडिंग से ज्यादा इमोशंस इंपॉर्टेंट है. क्योंकि अगर अपने डाउन टाइम में, अगर आपके उस टाइम पे जब फेलियर्स हो रहे हैं और सक्सेस नहीं हो रहा है आपका, उस टाइम पे अगर आप एक अच्छे लीडर बनके लोगों के इमोशंस को मैनेज करके उनको कंट्रोल कर पाओ, तो आपकी टीम में लोग ज्यादा टाइम तक स्टे करेंगे. आई फॉरगॉट टू शेयर द लिंक ऑफ एन आर्टिकल, मैं प्रॉब्ली शेयर कर दूंगी डॉक्टर मोमिता के साथ. एक आर्टिकल था जहां मैंने पढ़ा था कि एक फ्रेंड्स ने अपना जो है एक वेंचर स्टार्ट किया. And when friends start a venture, वो emotionally connected होते हैं, एक दूसरे के emotions को manage कर पाते हैं, तो जो उनका time to stay है during the failures या during the downtime, वो उनका ज्यादा बढ़ जाता है. So जो quit करने की tendencies हैं उनकी, early quit करने की tendencies, वो भी कम हो जाती है अगर आप अपने आप को emotionally control कर लेते हो. And when you have a good team, you are a good leader, you can manage people's emotions, तो लोग ज्यादा time तक stay करते हैं आपके साथ. यही reason है कि कुछ लोग बहुत सारे rejections face करने के बाद भी अपने teams को motivate कर रखते हैं. तो एक तो सेल्फ मोटिवेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि नहीं यार, गुड टाइम विल कम, है ना, बिकॉज एंटरप्रेन्योरशिप इज ऑल अबाउट दी अनसर्टेनिटी, द रिस्क ऑफ फेलियर. तो आपको पता है कि चीजें खराब हैं, बट यर्निंग फॉर द बेस्ट, एज आई सेड, वो होपफुलनेस है. सो बीइंग होपफुल, कीपिंग योर सेल्फ मोटिवेटेड, इंट्रेंसिकली मोटिवेटेड, एंड ऑल्सो योर फ्रेंड्स, अपनी टीम को भी मोटिवेशन रखना. अगर इन 10 कैरेक्टरिस्टिक्स में से, बिलीव मी, आप 7 से 10 तक का नंबर आपका स्कोर आता है. आप हर एक कैरेक्टरिस्टिक के लिए अपने आपको एक मार्क दे सकते हो. If you score 7 to 10, you really have good chances of being a good entrepreneur. Obviously, बहुत सारी चीजें इसमें learn करना है. सिर्फ ये नहीं कि यहाँ से देखा और आप entrepreneur बन जाओगे. But point ये है कि आपके अंदर वो बात है. अगर आप 4 to 6 है, तो you still have relevant characteristics. आपके पास अभी भी scope है. But you need to work on few things. और अगर कहीं आपके पास 4 से कम आपका rank आता है, अगर आपके पास उतने characteristics नहीं match हो पाए आपके, so don't be disheartened. It's just that you need to practice a little bit more. You need to fill that void better than those who are having from 4 to 10 score. So it's just that. You can just check your scores and you can just message over the live stream. Also, I was talking about the roller coaster ride that entrepreneurship is. आप अपने friends के साथ start करते हो, एक team build up कर सकते हो, उनके emotions आपको पता है, trust है, commitment है, तो ये सारे positive emotions हैं. तो फिर ये कितनी भी journey steep क्यों ना हो, कितना भी downturn नहीं है, you will be able to handle it well. Believe me. And also,
coming to the next part. So it's all about, I'm excited, it's working, it's not working, I'm going to resign, I'm going to quit, my life is just bad. So these are all phases of life. If you're able to manage your emotions, agar aap dekhoge, sab emotions hain. Neeche hum log aate hain to negative emotions hain, upar ki taraf hum log ja rahe hain is graph ke to ye positive emotions hain. Ye sara emotions ka khel hai. Agar aap control kar pao, ek stable line aa jayegi, so that is where you are, and that is called as being emotionally intelligent. Ki khushi mein bahut zyada khush na ho jana aur dukh mein bahut zyada dukhi ना हो जाना, इसी को हम बस बेसिक भाषा में इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं। और अगर आप ये कर पाओ तो यू कैन सीरियसली बिकम अ गुड एंटरप्रेन्योर। सो नाउ टॉकिंग अबाउट द स्टैटिस्टिक्स, एक सर्वे हुआ 2020-21 में, ये डेटा मैंने इकोनॉमिक टाइम्स से उठाया है, जिसमें ये रिपोर्ट जो था दैट वाज टेबल्ड इन पार्लियामेंट। तो इसमें ये बताया कि कैसे स्टार्टअप सिस्टम जो है, बाय द वे हम लोग इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम प्रोवाइड करता है ना। तो हम लोगों ने ये एक रिपोर्ट दिया जिसमें ये दिखाया कि डिस्पाइट द फैक्ट कोरोना में, देखो अब हम बोलते हैं कोरोना था 2019 में, इतना प्रॉब्लम जो आया, उसके बावजूद इंडिया ने वर्ल्ड को 12 यूनिकॉर्न्स दिए है ना। $1 billion से ऊपर का वैल्यूएशन 12 कंपनीज का रहा, तो हमने 12 यूनिकॉर्न्स दिए और टोटल 38 यूनिकॉर्न्स हमारे पास रहे। तो बात यह है कि हम लोग कर सकते हैं, अब वो भी तो पॉजिटिव इमोशन था ना, वरना कोरोना का नाम लेके लोग नहीं भी करते, प्रॉब्लम्स और भी हो रहे थे, बट दे वर एबल टू हैंडल देयर इमोशंस, दे वर ऑन देयर प्रोग्रेसिव पाथ। जब आप पॉजिटिव होते हो ना, तो आप बेटर हो जाते हो, अपना बेटर वर्जन बन जाते हो, यू आर बीइंग मोर होपफुल अबाउट थिंग्स, आपकी डिसीजन मेकिंग बेटर हो जाती है, आपके एक्शंस बेटर हो जाते हैं, तो क्योंकि आपका ट्रस्ट अपने ऊपर बेटर है। सो पॉजिटिव इमोशंस आपको कुछ नहीं देते, आपको कॉन्फिडेंस देते हैं, और वो जो कॉन्फिडेंस है बाकी का 99% का काम वो अपने आप कर लेता है। सो दैट वाज द रिपोर्ट दैट आई वांटेड टू शेयर विद यू, एंड इट इज वेरी वेरी रीसेंट, जस्ट 23rd December 2020। So this is the statistics of the Global Entrepreneurship Monitor Adult Population Survey. ये basically 50 countries के अंदर ये survey किया जाता है over 2000 adults को लेकर। ये India का data मैं आपके साथ share कर रही हूँ, और आप rank देख सकते हो कि 50 countries में India का rank क्या है। हम लोग opportunities perceive करते हैं, percentage में values दिया हुआ है और rank भी हमें दिया हुआ है यहाँ पर। Fear of failure देखो हमारा कितना high है। What is fear of failure? Again another negative emotion. तो शायद यही रीजन है कि हम लोग 12 यूनिकॉर्न दे पाए 2019 के अंदर, लेकिन अगर हम अपने आप को वर्ल्ड की बाकी कंट्रीज के साथ कंपेयर करते हैं, हम अपने आप को यूएस के साथ, चाइना के साथ कंपेयर करते हैं, यूके के साथ कंपेयर करते हैं, तो हम फोर्थ नंबर पर आते हैं यूनिकॉर्न्स के मामले में। राइट, ये नंबर चेंज होता रहता है, बट हमारा डिफरेंस जो है दैट इज रियली रियली वेरी वाइड। तो दैट वन रीजन दैट आई कुड अंडरस्टैंड इज फियर ऑफ फेलियर, दैट इज अगेन अ नेगेटिव इमोशन। हमें जो घबरा जाते हैं ना, हम फेलियर का जो हमें डर है एक, वो कहीं ना कहीं हम लोगों को आगे बढ़ने नहीं दे रहा। राइट, सो ये रिपोर्ट, अगर मैं इस रिपोर्ट को शेयर करूं आपके साथ, तो ये है इंडिया के मेल्स और फीमेल्स जो है ब्रिक्स इकोनॉमीज का, हमने एक कंपैरिजन किया है कि मेल और फीमेल का क्या इसमें डिफरेंस रहेगा। तो आप देखो मेल थोड़ा सा ज्यादा, सेकंड पॉइंट देखो, वुड नॉट स्टार्ट इट माइट फेल, सो ये ऑलमोस्ट सेम है, मेल ब्लू में है और फीमेल आपका ऑरेंज में है। 56% ऑफ मेल दे डू नॉट वॉन्ट टू स्टार्ट अ न्यू वेंचर बिकॉज दे फियर दैट इट वुड फेल, एंड लाइकवाइज 55.9% फीमेल थिंक दैट इट माइट फेल, सो दे वुड नॉट स्टार्ट। बाकी सब कुछ हमारा है, वी आर एबल टू सी गुड अपॉर्चुनिटीज, वी आर एबल टू अंडरस्टैंड दैट इन इंडिया वी हैव गुड इकोसिस्टम, गवर्नमेंट इज ऑल्सो सपोर्टिंग दिस स्टार्टअप थिंग, सो दैट दे आर ऑल्सो सपोर्टिंग, दे हैव न्यूमरस पॉलिसीज टू सपोर्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम इन इंडिया, एंड दैट इज वाई वी आर करंटली ऑन नंबर 3। बट देखो फियर ऑफ फेलियर कितना हाई है। अगर मैं इसी कंपैरिजन को आगे बढ़ाऊं, तो देखो इसको हमने, इफ वी आर कंपेयरिंग इट विद अदर कंट्रीज, हमने चाइना के साथ देखा, सो इंडिया इज सी where we are taking lead in almost everything, but also in a negative emotion which is fear of failure, that is reflected by the gray graph, just see 62.4%, aur yahi reason hai ki china mein I think 227 unicorns hain, फियर ऑफ फेलियर देखो उनका 45.2 है, बाकी सब में हमसे वो कम परसीव कर रहे हैं अपने आप को, बट क्योंकि हमारा फियर ऑफ फेलियर बहुत हाई है, तो वी हैव जस्ट एडेड 12 यूनिकॉर्न्स लास्ट ईयर, एंड हमारे टोटल 38 है और उन लोगों के 227 यूनिकॉर्न्स है। सो दैट इज वाई आई एम टॉकिंग अबाउट दैट यू नीड टू मैनेज योर इमोशंस वेल, इट्स ऑल राइट, दे आर नॉट परसीविंग देमसेल्व्स, दे आर नॉट सीइंग एनी अपॉर्चुनिटी, आई एम टॉकिंग अबाउट चाइना सर, दे आर सीइंग लेस अपॉर्चुनिटीज देन इंडियंस डू, they have less knowledge, they think that 35.6% of people think that they have knowledge to start a new venture, in India 85.2% think that they have the knowledge to start a venture, but still they are able to give 227 unicorns to the world and they are able to just give 38. Where is the problem? The problem lies with the negative emotion and the inability to manage those emotions. So negativity hona, fear of failure theek hai, but usse manage karna zyada important hai। सिमिलर डेटा है ये पैसिफिक कंट्रीज के साथ, वो भी सेम चीज दिखा रहा है कि हम लोग किस तरीके से फियर ऑफ फेलियर हमारा ऑलमोस्ट सबसे ज्यादा है, आप देख सकते हैं ग्रे वाला ग्राफ, एंड बाकी टू थिंग्स आर पॉजिटिव, तो हमारा पॉजिटिव भी ज्यादा है, नेगेटिव भी ज्यादा है, सो व्हाट इज हैपनिंग, इट इज ऑफसेटिंग, तो इसलिए हम लोग ऑफसेट कर पा रहे हैं उसको।
Now talking about the women, hai na? So this is a very very important part. India ka GDP ka 17% women entrepreneurs jo hai wo contribute kar rahi hain, aur 15.7 million jo hai women owned MSMEs se aapko aa raha hai, and that too agri business in India. So Indian women jo hai they are setting the records really really high. Ye kuch examples hai, Zivame hai, Cash Karo, We Resorts, Instacart, ye kuch aise ventures hain jo women entrepreneurs ne start kiya. So iska ye matlab hai that anyone can do it. So if anyone can do it, so why can't we? So here are few examples that I could really find that you can resonate with. Aap samajh sakte ho ki kitne young bachche hain. Tilak Bhatia hai second number pe. I think 13-14 saal ki umar mein Farhad Asset wala hai, left niche second row mein. Aap dekh sakte ho. Then you have Trishneet Arora. Ye log sab apne aap mein examples hain. 18 to 24 ke age bracket mein ye bachche hain. Unhone kahan apni jo hai ना सिर्फ अपने लिए एक अच्छा फॉर्चून इन्होंने अर्न किया है, बट इंडिया को दे हैव ब्रॉट इट ऑन एन इंटरनेशनल मैप. सो यू कैन डू द सेम. इट्स ऑल अबाउट जस्ट हैविंग सेल्फ कॉन्फिडेंस. और वो कैसे आएगा? अपने इमोशंस मैनेज करने से. नेगेटिव इमोशन को कंट्रोल करो, पॉजिटिव इमोशंस को लाइफ में बढ़ाओ. सो सर्टेनली यू कैन बी गुड एंटरप्रेन्योर्स. Now, this is again another example. अगर हम सोचते हैं कि ये एक पता ऐप है, जस्ट थॉट ऑफ शेयरिंग दिस विद यू. सो पहले ही अपना जो ये एक ऐप है, पता ऐप है, ये इंदौर बेस्ड एक फ्रेंड्स है. इन्होंने क्या किया है, एक डोर स्टेप डिलीवरी का इन्होंने डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम जो है. अब कोई सोचेगा डिजिटल एड्रेसिंग सिस्टम में और क्या हो सकता है, जीपीएस तो है, सब नेविगेट करके आ जाते हैं. बट जो हम एवरीडे स्ट्रगल करते हैं ना, कैब वाले को अपने घर का एग्जैक्ट लोकेशन बताने के लिए कि आप वहां से राइट लो, वहां से लेफ्ट लो, लाइक वाइज डिलीवरी गाइस को बताने के लिए, वो प्रॉब्लम को देखते हुए इन्होंने आइडेंटिफाई किया कि अभी भी कुछ हो सकता है डिजिटल एड्रेसिंग में. तो वो उन्होंने कुछ बिल्कुल शॉर्ट कोड्स बनाए हैं जिसके थ्रू आप बिल्कुल एग्जैक्ट अपना जो एड्रेस है, वो आपको जो हैसल है रोज रोज बताने का डिलीवरी गाइस को या कैब गाइस को कि हमारे घर यहाँ पर एग्जैक्टली यहाँ डिलीवर कर दो, वो खत्म हो जाता है. और विद इन 7 weeks ऑफ लॉन्च 2.3 मिलियन इसके डाउनलोड्स हो गए थे, और अब तो ये नंबर और भी ज्यादा बढ़ गया होगा. सो सी, हम सिर्फ इतनी सी बात है कि कुछ नहीं है, नेगेटिव सोचते हैं, अरे सब कुछ तो हो गया, कुछ नया है ही नहीं, कुछ हो ही नहीं सकता. तो ऐसा नहीं है. एक एग्जिस्टिंग चीज में भी अपने पॉजिटिव कॉन्फिडेंस के साथ, अपने पॉजिटिव इमोशंस के साथ, अपने नॉलेज के साथ इन्होंने एक ऐसी चीज कर दी जो कि नोबडी कुड थॉट ऑफ. So that is what I'm trying to highlight here. कि सिर्फ ये सोचना कि सब कुछ हो चुका है, सब कुछ explore हो चुका है, so the world would come to a standstill, which is not the case. अभी बहुत सारे ऐसे problems हैं जिसके solutions मिलने हमें बचे हुए हैं. Just think about that. Have confidence in you, and you will be able to find out something. So ऐसा ही कुछ इन्होंने किया. Now, this is something that's just a food for thought. Government of India बहुत तरीके से support कर रही है. We are very fortunate to have such a government that is supporting entrepreneurship at such a great level. Not just at the macro level, but also at the micro level. तो ये कुछ links हैं, आप लोग access कर सकते हो इनको. स्कीम्स देख सकते हो. और जो सबसे अच्छी बात मैं आपको बोलना चाहती हूँ, that entrepreneurship is incredibly emotional. There is so much uncertainty. है ना, बट आप इंडिविजुअल मोटिवेशन इज अ प्राइमरी सोर्स फॉर हैंगिंग इन देयर. दैट मींस दैट यू नीड टू, इट्स जस्ट अ राइड, अप्स एंड डाउन्स आएंगे. अगर आप हैंडल कर पाते हो अपने नेगेटिव इमोशंस को, तो आप वहां पर ज्यादा टाइम तक स्टे कर पाते हो. एंड बिलीव मी, व्हेन यू स्टे देयर फॉर अ लॉन्गर टाइम, आपके सक्सेस के जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं. विद दिस आई वुड टेक अ हॉल्ट हियर, एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. आई जस्ट होप आई वॉज एबल टू क्लैरिफाई योर डाउट्स. दिस इज माई कॉन्टैक्ट नंबर, दिस इज माई मेल आई डी, जस्ट इन केस यू वॉन्ट टू बी इन टच विद मी आफ्टर दिस सेशन, यू आर मोस्ट वेलकम. थैंक यू सो मच. ओवर टू यू डॉक्टर मोमिता. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर शिवानी फॉर दैट एक्सेप्शनली मोटिवेटिंग टॉक. थैंक यू सो मच. I would request you to kindly stop the presentation. Sure. Yeah, thank you. We have some responses from our students at the webpage. Mr. Irshad Bhatt, Lakshu Jaiswal, Shalini Singh and Avina Raj, they have been they have appreciated the talk, and they have made some comments also, and I would request you to visit that page, and you know you can respond to them. So I know your time is very short, but we have our two listeners, two regional center directors who would like to comment. I would like to invite Dr. Ashok Sharma first, Dr. Sharma, then Dr. Bilash Nair. Dr. Sharma, Dr. Ashok Sharma, please. Thank you, madam. Thank you so much. It was a wonderful topic and a wonderful presentation. और आपने बहुत रिसर्च करके और बहुत शानदार तरीके से आपने आज के इस टॉपिक को कवर किया है. माय सिंसियर थैंक्स टू यू एंड माय हार्टिएस्ट कांग्रेचुलेशंस टू द ऑर्गेनाइजर्स ऑफ दिस इवेंट.
थैंक यू सो मच मैडम. और मुझे आपके एक सेंटेंस से मुझे बहुत ज्यादा मैं एग्री करूंगा, और इस टॉपिक पे आपका वो जो स्टेटमेंट था वो बहुत रेलिवेंट था. आपने अपनी प्रेजेंटेशन के दौरान बोला कि जो सुख में सुखी नहीं होता और दुख में दुखी नहीं होता, यही इमोशनल इंटेलिजेंस है. एंड मैम, मुझे इस बारे में हमारी जो श्रीमद् भगवत गीता है उसके चैप्टर 6 का एक श्लोक मुझे याद आ गया, और उस श्लोक में भी भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपने वार्तालाप के दौरान यही कहा हुआ है, एग्जैक्टली यही कहा हुआ है कि जो सुख में भी और दुख में भी सम रहता है, हमेशा समान रहता है, वही सर्वश्रेष्ठ योगी है. तो आई एम सिंसियरली थैंकफुल टू यू मैम फॉर दिस वंडरफुल प्रेजेंटेशन. थैंक यू. थैंक यू सो मच मैम. थैंक यू सो मच सर. The pleasure is completely mine. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Dr. Sharma. Now I invite Dr. Abhilash Nayak. Thank you, Dr. Shivani. I don't have words to appreciate the way you presented the talk. Sahi bata raha hu. It has been very what should I say? मैं तो कहूंगा कि हमारे पूरे जो रीजनल सेंटर को जो स्टाफ है उनको भी ऐसे ट्रेनिंग चाहिए, जैसे आपने कहा कि अलग अलग जोन में करते. एंड आई कैन सी ए राइजिंग मोटिवेशनल स्पीकर इन यू. यू हैव ए वेरी ब्राइट फ्यूचर, दैट आई कैन सी. मे गॉड ब्लेस यू. मैं सही में बता रहा हूँ, मैं इट्स नॉट समथिंग टू एग्जैजरेट. मैं कुछ बढ़ा के नहीं कह रहा हूँ. इट इज वन ऑफ द बेस्ट लेक्चर दैट आई हैव एवर listened to on NCID platform. Thank you very much. Overwhelmed. Thank you so much, sir, for the honor. Thank you. Thank you, Dr. Dr. Shivani. We might have one or two more people who want to interact with you. I know you are very hard pressed for time, but just 1 minute. No worries. No worries. We have Dr. Rangita Panda. She wants to say something. Sure. Yeah, thank you, Dr. Momita, and thank you to the team, organizer team, for the wonderful presentation by Dr. Shivani Raheja. Really, ma'am, it's very wonderful. You rejuvenated us from the beginning to end. Really, it is very exciting and very wonderful. Thank you so much. Thank you, ma'am. Motivation milta hai. Agla lecture aur bhi better banane ki koshish karungi. Thank you so much. It is very exciting also. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you to Dr. Sharma also. Vatkara wants to say something. Good morning, ma'am. Thank you for this opportunity. I first of all congratulate you on the wonderful presentation. I hope I am audible, ma'am. Yes, yes, you are. Thank you for that wonderful presentation, and I also congratulate the organizers for choosing this very apt theme. I had a small query. It's not a query. I would rather like your suggestion on that point. When you are talking about ecosystems and startups, mm-hmm. You are basically normally when you look at ecosystems and startups, you are basically looking at individualized units. Now, it so happens that in a certain area, you have normally this agglomeration principle works in the case of industries, because if you look at Silicon Valley or other areas which have grown substantially, you have a kind of agglomeration. Industries and firms work in close coordination with each other. Is there a mechanism in the current pattern where there is a kind of sharing of best practices across firms, because a new startup can definitely relay across to another startup which is in the pipeline about its failures and what it has learned from those failures. Such an interlinkage, or even successes for that matter. What have been the successes? What could be the kind of interlinkage as far as the successes are concerned? These can be shared across the platform, especially in similar industries. Do you see anything of that sort happening
in the Indian scenario? Thank you. Yeah, no worries. Thank you for the question. I just want to highlight one thing, that since we are very, very new in the eco startup system and things are still developing, so government has just started to push this thing in full force. And I think we're yet to come out with such a system. But I think that's a wonderful thought wherein people can interact with each other and they can share their stories. But as of now, I don't know and I have not heard of any clear stories wherein people are doing that. So I think that's still a limitation, but that's a good suggestion. I think we should incorporate that. And given the point that if we're sharing our experiences, our failure stories, I think that will build. However, I'll still say that we do have good angel networking like initiatives wherein people are sharing that, but in a very, very restrictive manner that is happening. So that is, again, I'm telling as per my knowledge, but I'm sure things must be happening in the background and soon we are going to hear about those linkages. Thank you, ma'am. Thank you. Yeah. Thank you for the clarification. Here, I would like to add, Government of India has already initiated some sort of this kind of portals. Yukti is one of them. Ministry of Education's Innovation Cell that is working on that. They have provided this facility where this kind of failure or successful, all kind of innovations, entrepreneurs, they can be shared so that others can also be benefited. Otherwise, in addition to that, many other activities are being organized by the Government of India where the students, not only the students, otherwise also, they can participate, they can share their stories and then can learn from each other. So this, yes, Dr. Sivani is right that this kind of initiative have not taken a proper shape so far. They are in the initial stage only, but the initiatives have been taken up. Thank you, sir. Thank you. And I would like to add to that, institutional level pe to sir काफी कुछ हो ही रहा है. आप इग्नू में ही देखें, आप लोग बुला रहे हैं ना स्पीकर्स को, तो आई एम श्योर जब वो आते होंगे तो अपने सक्सेस और फेलियर स्टोरीज शेयर करते होंगे. तो आई थिंक इग्नू के माध्यम से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अपना सक्सेस और फेलियर स्टोरीज शेयर कर रहे हैं, एंड दैट इज गोइंग टू सर्टनली हेल्प बडिंग एंटरप्रेन्योर्स. तो इंस्टीट्यूशनल लेवल पे तो सर्टनली हो ही रहा है, बट आई थिंक आई शुड कंग्रेचुलेट इग्नू फॉर दैट. आप लोग भी बुलाते हैं, हमारे आर्यभट्ट कॉलेज में भी बहुत स्पीकर्स आते हैं सर कॉर्पोरेट से, सो वो लोग आके शेयर करते हैं यहाँ पर. तो इंस्टीट्यूशनल लेवल पे तो डेफिनेटली हो रहा है, बट एज शर्मा सर हाईलाइटेड, आई एम श्योर गवर्नमेंट भी कुछ ना कुछ स्ट्रॉन्ग स्टेप्स ले रही है उसी में. नहीं, इंस्टीट्यूशंस लेवल पे एक शायद आपको पता होगा कि इंस्टीट्यूशंस इनोवेशन काउंसिल एक तरीके का एंटिटी है इन ऑल हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन दैट हैज बीन सेट अप बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इनोवेशन सेल. ऑलमोस्ट मोर देन 2500 और 600 इंस्टीट्यूशंस में वो सेटअप हो गया है और उनका पर्पज यही है, ऑब्जेक्टिव यही है कि टू प्रमोट innovation entrepreneurship in that institutions and invite the people, network with them, not only with the academia, with industry and others also startup people, so that there is a learning, networking, collaboration, all sort of things are there, and certainly that kind of sharing of stories there. Yeah, I'm sure. We just had that. Yes, Dr. Sivani, it was very wonderful. Thank wonderful session that you have given, and in fact for all of us, because we were talking about the innovation, startup, entrepreneurship, but this emotional intelligence, how important it is, not only there, in our day-to-day life also. That I think your presentation will help all the participants, all those who have attended this session and will be watching later on also, in the betterment of their life also. Yeah, I'm sure. Thank you very much for such a wonderful presentation. Thank you, sir. Thank you, Dr. Sharma. Dr. Manisha wanted to say something, but I think because of the time constraints, we are not able to take that. We would definitely arrange another session with Dr. Surely. Shivani, so that we can deliberate more in more detail. So I think it's time for us to wind up. And I would like to thank Dr. Shivani for that exceptionally motivating talk. And I hope the students who are listening and who are aspiring to set up their own startups will be highly benefited and motivated from your talk. So means thank a lot. You very much for sparing your valuable time. And Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you to all. Thank you, Dr. Sharma. Thank you, ma'am. Thank you. And I thank all the regional directors, the faculty members, academics of IGNU for attending to today's session. And I thank Mr. Rajesh Sharma, who is the head of the Public Information Unit, for providing NCIID with this Facebook platform and ensuring the smooth conduct of this program with most education. And I thank Dr. O.P. Sharma and my colleagues, Dr. Joseph Dixit and Dr. Sujata Santosh, for their guiding support. And I thank Mr. Pawan Kumar
for extending his assistance in the Smooth Conductors program. So this brings us to the end of today's session. Hope to see you next week. Thank you. Certainly. Take care. Bye-bye.